ओम जी नमस्कार। इस वीडियो में शुष्क काश या शुष्क खांसी ड्राई कफ के लिए पतंजलि की नवीन दवा बारे में बोल रहा हूँ। दिव्य कंठामृतवटी 2 बटी प्रतिदिन 3 से 4 बार चूसे। खांसी ज़्यादा होने पर दिव्य खदिरादि बटी या दिव्य लवंगादि बटी भी चूस सकते हैं। आप चाहें तो पंचकर्म चिकित्सा, षटकर्म चिकित्सा, प्राकृतिक चिकित्सा भी करा सकते हैं, परंतु पानी ज़्यादा पिएं क्योंकि जल ही जीवन है। पानी 2-3 गिलास पीने के बाद नारियल का पानी पी लें, जैसे कि और प्यास नहीं लगेगा। इससे भी सूखा खांसी ठीक हो जाता है। सभी को ओम नमस्कार।